एक बार फिर आपका वाईफाई टेक IQ यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे कि टाइपिंग वाली आपने देखा हो, टाइप होते जाते हैं और टाइपिंग का साउंड भी आता है बैकग्राउंड में, वो किस तरीके से बनाया जाएगा। ठीक है, छोटी सी फॉर्मेलिटी, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। ठीक है, जिससे नोटिफिकेशन आते रहे। जैसे मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे ये आप ठीक है, इस टाइप का बनाना आज। तो सबसे पहले हम जाएंगे, एक सॉफ्टवेयर होता है काइन मास्टर, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें या गूगल में टाइप कर लें। तो ये काइन मास्टर है और मैं आपको बता दूं ये किस तरीके से होगा। तो मैं सबसे पहले ये चीज़ हटा दूं, पुराना वाला एक डला था। इस तरीके का इंटरफेस होगा। आपको क्या करना है, ये जो प्लस का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। आपको किस तरीके का बनाना है, 60:9 में बनाना है, 9:16 बनाना है या इक्वल वीडियो रखना, मतलब साइज़ है ये वीडियो का, आपको किस तरीके से दिखाना। तो पहला वाला जो ऑप्शन है 16:9 उस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, अब सबसे पहले हमें मीडिया में जाना, ये जो ऑप्शन आ रहा है मीडिया में क्लिक कर लें। अब हमें क्या करना है, जो पहला ऑप्शन आ रहा है बैकग्राउंड, तो मैं बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा। अब आपको जो बैकग्राउंड सही लगे वो आप ले लीजिए। मान लो मैंने ले लिया ये वाला, ठीक है, और ओके कर दिया। अब हमें क्या करना है, इसको कितना बड़ा रखना, यहाँ तक, फिर ओके कर दूँ। यदि आपको इसका बैकग्राउंड का जो कलर है पसंद नहीं आ रहा, तो बैकग्राउंड वाले नीचे जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर दो और यहाँ से आप इसका कलर चेंज कर लो। यहाँ से हमने ब्लू ले लिया, जो बहुत सारे हैं, आपकी इच्छा वो ले लें। ठीक है, यहाँ से लेंगे ये जो ब्लू आ रहा है ऊपर कैंची के बगल में, मतलब कट वाले ऑप्शन के बगल में, फिर क्या करेंगे, ओके। अब एक चीज़ ध्यान रखना है, अब हमें लेना है टेक्स्ट। टेक्स्ट में क्या करना है, तो पहले हम क्या करेंगे, लेयर में जाएंगे। अब इसमें टेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है, क्लिक कर दिया। जैसे मैंने लिखा लाइक एंड शेयर वीडियो, सही है, ये मैंने लिख दिया। और भी लिखना चाहो तो लिख सकते हैं, मैंने ये लिख दिया। अब आप इसको बड़ा करना चाहो बड़ा कर लो, जितना बड़ा चाहो उतना। ठीक है, बीचों बीच में कलर आप चेंज करना चाहते हो, जो सामने देख रहे हो इंटरफेस, उसमें कट का ऑप्शन है, उसके बगल में वाइट कलर आ रहा है, उसी पे क्लिक कर दो, जो आपको पसंद आए। जैसे येलो ले लिया, ओके कर दिया, सही है। अब आपको क्या करना है, ये चीज़ हमें समझनी, टाइपिंग वाला स्टाइल। एक और चीज़, अब मान लो आप पे कोई गलती होगी, इसको सही करना है, तो सबसे ऊपर देखिए कीबोर्ड छपा हुआ है, उस पर हम क्या करेंगे, क्लिक। इसमें कोई चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे यूट्यूब और लिखना है, यूट्यूब चैनल। मान लो कुछ एडिटिंग भी करना चाहो कर लो, ऐसा कोई कंडीशन नहीं है। कुछ लोग क्या डिलीट करके दोबारा लिखते हैं, ऑप्शन ही नहीं पता। अब हमें फ़ॉन्ट साइज भी चेंज करना है, तो ए और कैपिटल स्मॉल ए दिखाई दे रहा है, उसके जस्ट नीचे उस पर हम क्या करेंगे, क्लिक। जो भी आपको इसमें से जो पसंद आए, इसमें फ़ॉन्ट स्टाइल भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले वाला ले लिया और ओके कर दिया, तो देखो ये आ गया, अच्छा भी लग रहा है। मैं इसको छोटा कर दूँ, ठीक है। अब हमने इसको यहाँ रख दिया और ओके कर दिया। अब ये चलते हुए कैसे आए, तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो फ़ॉन्ट है येलो कलर का नीचे आ रहा है, इस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सही है। अब इसमें ऑप्शन आ रहा है इन एनिमेशन, इन एनिमेशन, तीसरा ऑप्शन ये वाला, ये रेड हो गया, इसी पे क्लिक करेंगे। अब आपको जाना है इसमें लेटर बाई लेटर, तो नीचे आना लेटर बाई लेटर। अब मैं इसको ओके कर रहा हूँ, इस वाले ऑप्शन को ओके कर दिया। ठीक है, स्पीड आपको कितनी रखनी है वो आप देख लेना, 3, 7 जितना है, और क्या करना है, ओके, सही है। अब क्या होगा, चला के देखते हैं। लेकिन आप देखिए आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही, तो आपको क्या करना है, बैकग्राउंड में साउंड डालना है। तो यहाँ जो म्यूजिक का ऑप्शन है, ये ऑडियो वाला, ऑडियो लिखा है ऑप्शन, उस पर हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। और आप देखो ये मैंने डाउनलोड किया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ये टाइपिंग वाला
टाइप करने वाला, ठीक है, MP3 है वो डाउनलोड कर लेना। तो जैसे ये मैंने टाइपिंग वाला एक कर रखा है पहले से, देखो आवाज़ आ रही है। फिर मैं क्या करूँगा, इसे ओके कर दूँगा। सही है। अब हमें ये जो प्लस है ना रेड कलर का, उसे ओके करना है, ठीक है। जितनी बार क्लिक करो वो ऐड हो जाएगा। जो 2 बार हो गया तो अब क्या करें, किसी पे भी क्लिक करके ये साइड से लेफ़्ट साइड में बीचों बीच में डिलीट आ रहा है, हटा दो। वो 2 बार क्लिक हो गया था इसलिए। अब हम बात करते हैं, ये तो बहुत बड़ा टाइपिंग वाला, देखो बहुत बड़ा सॉन्ग है ये तो टाइपिंग वाला। अब MP3 कैसे कट करेंगे ये भी इसी में मैं सिखा दे रहा हूँ। तो ये जो आपकी टाइपिंग लिखी है ना, टाइपराइटर 1, इस पर आप क्लिक कर दीजिए और नीचे जाइए तो इसमें लिखा है ट्रिम एंड स्प्लिट, ये वाला ऑप्शन क्लिक कर दो, ठीक है। तो पहले तो हमें ये पता करना कहाँ से हटाना है। एक सेकंड, मुझे पहले चला के देख लेते हैं। बस यहाँ तक हमें यूज़ करना था, सही है। तो अब MP3 का जो ग्रीन कलर का उस पर क्लिक कीजिए। अब आप जाइए इसमें ट्रिम और स्प्लिट में। तो हम राइट साइड से हटाना है क्योंकि ये एक्स्ट्रा है राइट साइड का यहाँ पर, ठीक है। तो हमें ये हटाना है। तो मैंने राइट साइड पे क्लिक कर दिया, ये वाला ऑप्शन। और देखो MP3 भी आप काट सकते हैं। आप चाहते हैं इसका साउंड पहले चला के देख लें, सही है। और हाँ, ऑडियो का साइज़ आपको बढ़ाना या घटाना है, इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें एक ऑप्शन आ रहा है, ये तीसरे नंबर वाला, ये वाला, इस पर आप क्लिक करें तो देखो आप ऑडियो का साइज़ भी बढ़ा सकते हैं। देखो बढ़ा दिया, अब चला के देखो, इससे साइज़ भी बढ़ जाएगा, सही है। अब आप चाहते हो और भी लिखना है, जैसे सब्सक्राइब वगैरह भी लिखना है, तो आपको अब लेबर नहीं करनी बिल्कुल भी, बिल्कुल सेम टू सेम करना है आपको। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर दूँ। अब मान लो जो इस पे मेहनत की, दोबारा फिर कुछ नया लिखना है उसको भी ऐसा करना है, बिल्कुल मत कीजिए। मैं आपको क्या करना बताता हूँ। सबसे पहले ये येलो वाला है, जैसे मुझे टेक्स्ट लिखना है अलग से, ये बीच में जो ऑप्शन आ रहा है इस पर हम क्लिक करेंगे, कर दिया। अब यहाँ लेफ़्ट साइड में 3 बिंदी आ रही है, ये देखिए ये वाला, क्लिक कर दो। इसमें डुप्लीकेट ऑप्शन आ रहा है, डुप्लीकेट ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, आ गया। अब हम इसको थोड़ा सा आगे खिसका देंगे ड्रैग करने के लिए, फिर पीछे से पकड़ के थोड़ा सा हम बढ़ा देंगे जिससे ये ऊपर की तरफ आ जाएगा। अब इसमें हम लिखेंगे, अब इस बार बार टाइप नहीं करना, तो ये कीबोर्ड आ रहा है सबसे ऊपर, ये वाला क्लिक करेंगे। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जैसे सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल, ओके कर दिया। देखो मेहनत नहीं करनी पड़ी, उसी में एडजस्ट हो गया, कलर फलर कुछ नहीं चेंज करना, ना ही एनिमेशन डालना क्योंकि वो एडिटिंग हो चुकी। अब जैसे ये टाइपिंग वाला अभी हमें बार बार नहीं लेना, टाइपिंग पे क्लिक किया, इसमें भी 3 पॉइंट में जाएंगे, डुप्लीकेट। अब आप देख सकते हैं एक और आ गया, इसको मैं आगे की तरफ कर दे रहा हूँ और फिर मैं इधर कर दे रहा हूँ, सही है। और ये हो गया। अब हम चला के देखते हैं, ओके करने के बाद क्या होगा, चला के देखते हैं, सही है। बस ये थोड़ा सा आगे ज़्यादा हो गया है, अब आप देखिए। और ब्लू कलर वाले को भी मैं हटा दूँ क्योंकि इतनी ज़रूरत नहीं है। अब बताओ समझ में आ रहा है, बस इतना ही करना है। अब चला के दिखा देते हैं, सही लग रहा है। फिर इसको क्या करना है, एक्सपोर्ट कर दो और वीडियो को आप अपलोड कर दें, सही है। आपको ये कैसा लगा सब्सक्राइब करके ज़रूर बताएं। यहाँ पर 720 पिक्सल कर दें और ये आपका तैयार हो गया, ठीक है। बहुत बारीकी से बताया, कोई दिक्कत है कमेंट बॉक्स में लिखिए। और MP3 भी आपका मैंने इसमें डाल दिया है, चला के मैं एक बार और दिखा दे रहा हूँ, अब आप देख सकते हैं, ठीक है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और यूट्यूब से रिलेटेड भी जानकारी मैं देता हूँ, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू।